क्या आपको भी कफ आ रहा है बट इफेक्टिव नहीं है? तो ये आपका लंग्स नहीं, आपके मसल्स हैं। कफ तभी इफेक्टिव होता है जब हमारे चेस्ट, डायफ्राम और एब्डोमिनल मसल्स स्ट्रांग हो। लेकिन अगर रेस्पिरेटरी मसल्स डीएमडी, आईसीयू स्टे या न्यूरोमस्कुलर इश्यूज की वजह से वीक हो जाएं तो कफ इनइफेक्टिव हो जाता है। का मतलब आपका बलगम अंदर ही रहता है, जिससे कंजेशन होगा, इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ता है और दम लगना शुरू होता है। रेस्पिरेटरी मसल ट्रेनिंग, ब्रीदिंग एक्सरसाइज और प्रॉपर पोजिशनिंग टेक्निक से आप अपने कफ को फिर से स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं।